एक ऐप है जिसमें मैं गन शॉप उसका नाम है, पता नहीं मैं भूल गया उसका नाम है, शायद उसका नाम है हाँ, गन साउंड इफेक्ट। जब आप इसको टाइप करेंगे आपको सबसे ऊपर एक गन बनाए रखी होगी, आप उसको क्लिक करने बहुत जल्दी डाउन हो जाता है। उसका वर्क आपको पता नहीं होगा। ये रहा वो गन साउंड, ऐसे फोटो आई थी और ऐसी गन तो इसमें ये ऐप ओपन कर लूँगा। ये सब नेट बंद कर लिएगा, मैंने नेट बंद कर दिया है। फिर आपको ये USB को दबाना है। Carlson's use speedy home alerts for new homes that hit the market. So, no more fear of missing out. It's been 6 minutes. ये आंटी आ जाती है, मुझे कुछ नहीं पता कैसे ये दिखे। आपको सिंगल शॉट पे ये दिखे। आप बर्स्ट मोड मर्ज शेक करना है इससे आपके और अगर ये आपका डालने की कोशिश करें तो नहीं हटेगा। आप नॉट दबा दिएगा, इससे हट जाएगा ईज़िली। और ये है फ्री फायर की M188। इसके लोड होने का ऑप्शन कुछ अलग है। ये देखो, ये सीख है, फिर इसको ये गन थी। ओह अल्लाह यार, बस ये इसको शेक मोड करते हैं। अब देखते हैं गाइस, जब आप इसको जलाएंगे आपके पीछे लाइट जलेगी आपके फ़ोन में, तो आप देख लीजिएगा आपके फ़ोन में पीछे लाइट जलेगी, ये एरो आएगा। इस एरो को देख के आपको करना। चलो, अब मैंने यहाँ पे ले ली है फार्मस। चलो फार्मस को हम बर्स्ट मोड में करते हैं। वाह भाई, ये तो फार्मस जैसी आवाज़ नहीं, ये एम्पलीफायर जैसा क्या है, बोलिए देखो बस अपना फ़ोन पे शेक यार। एंड टाइम पे जो ये गोलियाँ ख़त्म होती है ना, मुझसे वेट नहीं होता। ओ यार, वो मिल जाए MP40, लेकिन इसके पीछे का नाम नहीं मिला। फायरिंग ये तो G18 जैसी आ रही है, जैसे ये G18 है। और ये अब ये क्या थी ये तो P90 है। एमो कितनी है, मज़ा आ रहा था छोटा। ओ मिसाइल, चलो उसको लेते हैं। मैं जाके फटा ही नहीं, अरे फटता तो बहुत मज़ा आता। ओ ये आग है, आग अरे नहीं चल। वो काउंटर स्ट्राइक वाली गन, अरे ये मैं चलाता था काउंटर स्ट्राइक पे। अबे ये मैं क्या कर रहा हूँ, उनकी बेइज्जती हो गई। अच्छा ये आग देता है, उसको पूरी से उसको शेक कर रहा था। तो गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं करेगा, आप इसको बस बेल आइकन दबा देगा, ताकि मैं आपको और आपके काम की गेम्स की सही आइडियाज़ दूँ। जब तक के लिए बाय बाय।